एक 2.5 साल की टाइग्रेस के लिए करना अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। और जब हम लोगों ने उसे देखा, जब वो गौर का हर्ट देख रही थी और उसकी और स्पीड से बढ़ने लगी, तो उस मोमेंट में लगा यार आज इसके साथ कुछ दिक्कत ना हो जाए। तो अगर इस सारे झगड़े में उसे चोट लग जाती तो उस टाइग्रेस के लिए सर्वाइवल बहुत बहुत मुश्किल हो जाता। बट शायद इसको कुछ हल्की फुल्की चोट लगी है, क्योंकि जब किल करके पानी में उतरती हुई आ रही थी तो चलने का तरीका थोड़ा बदला हुआ था।